8 तरह की आवाजें जो वजाइनल क्वींस निकालती हैं ड्यूरिंग सेक्स। फर्स्ट वन इज सॉफ्ट मोन्स एंड दिस साउंड्स लाइक, और इसका मतलब है शी इज जस्ट गेटिंग स्टार्टेड। सेकंड, सेटिस्फाइड मोन्स, ये काफी लाउड और काफी लंबी होती है, लाइक आ, और इसका मतलब ये है कि तुमने अपनी बंदी का राइट पॉइंट हिट कर लिया है। थर्ड, द स्क्रीम, लाइक यस, हार्डर, फास्टर, मतलब सेक्स काफी इंटेंस है। फोर्थ, साइलेंट डीप ब्रेथ्स, मतलब जो बंदा कर रहा है वो कंटिन्यू करे। फिफ्थ, स्वीट लाफ्टर, लुक गिगलिंग ड्यूरिंग सेक्स इज वेरी कॉमन इन मोस्ट ऑफ द वुमेन्स, और ऐसा इसलिए होता है कि हो सकता है वो काफी कॉन्शियस हो या खुद में बहुत एंजॉय कर रही हो। सिक्स्थ, इमोशनल क्राइज, ऐसा इसलिए हो सकता है मे बी शी गेट्स ओवरवेल्म्ड बाय द प्लेजर या आउट ऑफ हैप्पीनेस वो रोने लग जाए। सेवेंथ, इरेगुलर हेवी ब्रीदिंग, जब भी उसकी ब्रीदिंग हैवी या रस हो जाए मतलब शी इज कंप्लीटली इनटू यू जो भी तुम कर रहे हो। एट, गैगिंग, ये यूजुअली फीमेल्स ब्लो जॉब के टाइम निकालती हैं। ये इंसेनली इरोटिक साउंड होता है और अपने पार्टनर को टर्न ऑन करने का तरीका भी।